हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो रेनो 80 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्व, स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम है, जैसे कि आपको किसी भी चीज़ का साउंड्स प्राप्त नहीं होता, साउंड्स आपको शो नहीं करता, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आप क्या करिएगा, साउंड मोड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन शो करते, रिंगिंग, वाइब्रेट एंड साइलेंट मोड। तो गाइस यहाँ पे आप हमेशा के लिए रिंगिंग रख दीजिएगा, क्योंकि अगर आप साइलेंट मोड रखेंगे तो आपको किसी भी चीज़ का साउंड सुनाई नहीं देगा, साउंड प्राप्त नहीं होगा। तो यहाँ पे आप रिंगिंग कर दीजिएगा एंड उसके बाद आप यहाँ से मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को बढ़ा दीजिएगा, इंक्रीज कर दीजिएगा। यहाँ से आप चेक कर दीजिएगा आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट नहीं होगी तो आप रिंगटोन को सेट कर दीजिएगा। वाइब्रेट ऑन रिंग की बात करें तो गाइस आप इसे भी ऑन कर दीजिएगा। तो गाइस जैसे ही आप इसे ऑन करेंगे तो आपको जब भी कोई भी कॉल वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा, तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी, फिक्स हो जाएंगी। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।